Hello, my dear friends. My dear friends, let's start solving idioms and phrases asked in previous exams of SSC. SSC के पिछले exams में जो idioms और phrases पूछे गए हैं, जिन्हें हम solve कर रहे हैं, आइए हम उनको आगे solve करें. इस वीडियो में मैं आपके लिए अप्रोक्स 51 idioms लेकर के आया हूं. तो आइए लेट्स स्टार्ट. पहला idiom है potter about. Potter about का माय डियर फ्रेंड्स मतलब होता है टू मूव इन अ वेरी रिलैक्स्ड मैनर और टू wander अबाउट इन अ वेरी रिलैक्स्ड मैनर. जब हम बड़ी ही मस्ती से एंजॉय करते हुए घूमते हैं और कुछ अनइम्पॉर्टेंट काम भी करते रहते हैं, उस केस में potter about. मोस्ट ऑफ द डेज इन द इवनिंग आई लव टू potter about इन माय नेबरहुड डूइंग सम इम्पॉर्टेंट चिट चैट विद सम ऑफ माय फ्रेंड्स. नेक्स्ट पुल टुगेदर. पुल टुगेदर टू वर्क टुगेदर इन यूनिटी और इन हार्मनी. जब हम एक साथ इकट्ठे सामंजस्य के साथ कोई काम करते हैं, दैट इज पुल टुगेदर. एंड हम सबको पुल टुगेदर करना चाहिए, यानी कि हम सबको एक साथ इकट्ठे काम करना चाहिए. सो लेट्स पुल टुगेदर. नेक्स्ट पुट डाउन. पुट डाउन टू इंसल्ट. पुट डाउन का मतलब होता है किसी को नीचा दिखाना. पुट डाउन का मतलब होता है टू क्रश, कुचल देना, जैसे किसी विद्रोह को कुचल देना, किसी बुरी चीज को कुचल देना, उस केस में पुट डाउन. सो पुट डाउन पहला इंसल्ट या क्रश. सो उदाहरण देखते हैं. हमारी जो गवर्नमेंट है उसको किसी बुराई को शुरू में ही कुचल देना चाहिए. तो कैसे इंग्लिश में कहेंगे? Our government should put down some evil right in the beginning or in the bud. B-U-D, bud. Next है अपने पास be on borderline. Be on borderline to be poor. गरीब होना, गरीबी में होना. Most of the states in West Indies are on border line. Next है हमारे पास belly laugh. Belly laugh to laugh all aloud and for a long time. जोर से ठहाके मार के हंसना. And we should avoid belly laugh. Means हमें जोर से ठहाके मार के हमेशा नहीं हंसना चाहिए. Next, a mare nest. Actually, mare का मतलब होता है घोड़ी और nest यानी कि घोंसला. और mare nest जब तीनों एक साथ, जब ये दोनों वर्ड्स एक साथ आते हैं तो ये बनाते हैं एक idiom जिसका मतलब होता है a complicated situation or condition. जब मेरी नाव डूबने लगी या मेरे कंट्रोल के बाहर जाने लगी तो मैं रियलाइज हुआ आई वॉज इन अ मैर नेस्ट. नेक्स्ट है रेन ऑन द न्यू ब्राइड्स परेड. मीन्स to spoil somebody's pleasure or celebration or somebody's party. yani kisi ki party, kisi ki khushiyon ko kya kar dena, bigad dena, kharab kar dena. that is rain on the new bride's parade. and we should not try to spoil the party. And there are people who love to spoil
people's party. So rain on the new bride's parade means to spoil somebody's pleasure or somebody's celebration. The way the police entered the marriage venue, it was nothing but the rain. It was nothing but the rain. What? Nothing but the rain on the new bride's parade. Next hai hamare paas, at the drop of a dime. At the drop of a dime. हम इस कंडीशन में यूज करते हैं कि जिस कंडीशन में कोई काम बहुत ही रैपिडली हैपन होता है. टू हैपन समथिंग इन अ वेरी रैपिड मैनर. लाइक द मैच स्टार्टेड एट द ड्रॉप ऑफ अ डाइम मीन्स और द रेन स्टार्टेड एट द ड्रॉप ऑफ अ डाइम मीन्स द रेन happened or started coming down very rapidly or very fast. Next hai, snowed under. Snowed under, very much busy. Jab koi vyakti bahut jyada vyast hota, uske paas dheer sare kaam karne ke hote hain, to vyakti keh sakta hai, I am snowed under. Means, I have a lot of work to do. Next hai hamare paas, beam from ear to ear means to laugh or smile in a broad manner. Jab hum bahut hi bhayanak zor se bhayanak tarike se haste is tarike se ki ek kone se dusre kone ke sari battisi hamari dikhai pad jati hai. That is beam from ear to ear. And sometimes we people beam from ear to ear, displaying all the 32 what? Teeth. Next, give one the shirt of one's back means to do anything for help for the help of someone. Yani ki जब हम किसी की हेल्प के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं या कुछ भी करते हैं, उस केस में हम इस जो है इडियम का यूज करते हैं. गिव वन द शर्ट ऑफ वंस बैक. फॉर एग्जाम्पल, माई डैड गिव्स हिम द शर्ट ऑफ हिज बैक मीन्स माई डैड इज रेडी टू डू एनीथिंग टू help or support him. Next, a lot on one's plate. A lot on one's plate, a lot of work to do. Yani, jab hamare paas dheer sara kaam karne ka hota hai, to a lot on one's plate. And sometime, I have a lot on my plate. नेक्स्ट है हमारे पास, वंस हार्ट गो आउट टू मीन्स टू फील सिंपथी, किसी के लिए सहानुभूति महसूस करना. यानी माय हार्ट गोज आउट टू दोज पीपल whom I find in trouble. यानी कि मैं उन लोगों के लिए सहानुभूति महसूस करता हूं जिनको मैं ट्रबल में देखता हूं. So, to go out one's heart, to feel sympathy, to feel sad and emotion, to feel emotion for someone. Next, toffee-nosed, snobbish. One who feels superior to others and look down upon others. Yani ki wo vyakti jo bada hi apne aap ko shreshth mahan samajhta hai aur dusron ko bahut hi jo hai nafrat ki nazar se dekhta hai, that person can be called toffee-nosed. And there are handful toffee-nosed
पीपल इन आर सोसाइटी, और हमारी सोसाइटी में ऐसे कुछ लोग हैं. नेक्स्ट, बेयर अप. बेयर अप, ये जो फ्रेज भी एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा फ्रेज है, बेयर अप. बेयर अप हर केस में ये यूज होता रहता है. टू बी स्ट्रॉन्ग एट अ डिफिकल्ट सिचुएशन. बेयर अप हम उस केस में यूज करते हैं जिस केस में हमें यह दिखाना होता है कि कोई व्यक्ति बुरी कंडीशन में भी स्ट्रांग रहता है और कंटिन्यू करने के लिए क्या रहता है, रेडी रहता है. सो वी शुड ऑल्सो ट्राई आवर लेवल बेस्ट टू बेयर अप, मीन्स टू बी स्ट्रांग इनफ एंड कंटिन्यू एट डिफिकल्ट टाइम. सो बेयर अप का मतलब याद रखिएगा, टू बी strong to continue at a difficult time. blow off भी एक ऐसा phrase है जो हम अक्सर अपने जो है day to day life में use करते रहते हैं. blow off हम अक्सर use करते रहते हैं किन cases में. So blow off हम अब अक्सर use करते रहते हैं. ब्लो ऑफ एक्चुअली का मतलब होता है टू फेल टू कीप अ प्रॉमिस. अक्सर ऐसा होता है हमारे साथ कि हम किसी को कोई प्रॉमिस कर देते हैं बट वी फेल टू कीप दैट प्रॉमिस. इन दैट केस वी ब्लो ऑफ दैट प्रॉमिस. सो ऑफन हम प्रॉमिस करते हैं बट वी फेल टू कीप इट, मीन्स वी ब्लो द प्रॉमिस ऑफ. सो ब्लो ऑफ का मतलब टू फेल टू कीप अ प्रॉमिस, एंड वी शुड नॉट ब्लो ऑफ आर प्रॉमिसेस दैट वी मेक टू समवन. नेक्स्ट है हमारे पास ब्रिंग अप. फिर बहुत सी कॉमन सी ये क्या है, ये भी बहुत ही फेमस बहुत सा कॉमन इडियम है जिसका मतलब होता है व्हाट टू रियर आर ई ए आर या टू रेज आर ए आई एस ई, यानी पालन पोषण करना. हम अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं. वी ब्रिंग अप आ चिल्ड्रन. ब्रिंग अप के लिए आप रेज का भी यूज कर सकते हैं आर ए आई एस ई या रियर आर ई ए आर. रियर का मतलब बैक यानी कि पिछला भी होता है. नेक्स्ट है हमारे पास ब्रेक डाउन. ब्रेक डाउन टू सेपरेट इनटू स्मॉल पीसेस, टुकड़ों में तोड़ना. और ब्रेक डाउन का मतलब बैड हेल्थ बुरी हेल्थ में होना, या ब्रेक डाउन का मतलब किसी इंजन का खराब हो जाना, किसी मशीनरी का काम करना बंद कर देना. जैसे कहना होगा कि मेरी कार खराब हो गई है, माय कार हैज ब्रोकन डाउन. कहना होगा उसकी सेहत खराब हो गई है, शी इज ब्रोकन इन हेल्थ और ही इज ब्रोकन इन हेल्थ. उसने उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं, ही हैज ब्रोकन दैट थिंग डाउन. सो हो ब्रेक डाउन क्लियर हो गया आपको. नेक्स्ट है द काम बिफोर द स्टॉर्म, यानी कि वो शांत पीरियड वो शांत समय किसी जो है किसी खराब समय से पहले, किसी जो है शोर शराबे वाले से पहले का जो टाइम जो पीसफुल होता है, दैट इज द काम बिफोर द स्टॉर्म. फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपके घर में प्रॉपर्टी का डिवीजन होना हो तो प्रॉपर्टी के डिवीजन शुरू होने से पहले देयर वुड बी काम, बट आफ्टर द प्रोसेस ऑफ द डिवीजन बिगिंस there will be storm, एक तूफान होता है. So the calm before the storm, a period of time that is peaceful, but soon after that peaceful time there is a period of time full of argument, full of controversy, full of
full of noise and commotion. Next है हमारे पास क्या है? The calm before the storm, clear है. A bottom line, आप जानते हैं, जो सबसे नीचे वाली एक लाइन होती है. Bottom का मतलब something that is absolutely down. That is the bottom line. Bottom line उस चीज के लिए हम बताते हैं जिस. So the bottom line, the last line of an audit showing profit or loss. So bottom line वो audit की last line होती है जो किसी business में या किसी enterprise में profit या loss को दिखाती है. That is हमारे पास अब क्या है? Painting the town red to go out of the house for partying, to go out of the house to celebrate and enjoy by drinking, eating, just babbling, singing, dancing. That is to paint the town in red. So painting the town red to go out for enjoying by drinking, dancing, singing, playing, so on and so forth. And in this way, we go out for painting the whole town red. So जब हम बाहर को enjoy करने के लिए, party करने के लिए, sing, dance करने के लिए जाते, celebrate करने के लिए जाते, in that case, painting the town in red. Next है, knock one's socks off. Knock one's socks off. ये भी एक बहुत ही important phrase है, my dear friends, जो अक्सर competitive examination में पूछता रहता है. So knock one's socks off means amaze or impress someone. जब हम किसी को सरप्राइज करते हैं या किसी को बहुत ज्यादा इंप्रेस करते हैं, उस केस में नॉक समवन्स सॉक्स ऑफ. एंड माय मदर इज गोइंग टू नॉक हिज सॉक्स ऑफ बाय सर्विंग हिम द डिलीशियस जस्ट पुडिंग शी हैज मेड. सो knock someone socks off, I hope clear है. किसी को impress करना या किसी को surprised करना, जैसे मैंने कहा, my mother is going to knock his socks off. Why? Because she has prepared the delicious pudding for him. Next क्या है? A red letter day. Very important incident or happening. वो दिन या वो जो है घटना जो हमारे लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, जैसे 15th August is the red letter day in the history of our country. 15 अगस्त हमारे क्या है, हमारे कंट्री के इतिहास का एक रेड लेटर डे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है. अगला है हमारे पास क्या? फ्रॉम अप क्लोज का मतलब होता है, माय डियर फ्रेंड, वेरी क्लोज, फ्रॉम पॉइंट ब्लैंक, बहुत ही करीबी से. जब यानी कि जब किसी को बहुत ही क्लोज रेंज से गोली मारी जाती है, उस केस में फ्रॉम अप क्लोज, लाइक द पुलिस शॉट दैट क्रिमिनल फ्रॉम अप क्लोज. सो फ्रॉम अप क्लोज, आई होप आपको क्लियर है, वेरी क्लोज, फ्रॉम पॉइंट ब्लैंक. अप इन द एयर, something that is absolutely not clear. एक तरह से आप कह सकते हैं कि वो situation या वो condition जिसमें हम चीजें अभी 100% sure ना हो,
चीजें थोड़ी सी डाउट में हो, थोड़ी सी कंफ्यूजन में हो, इस केस में हम इसका यूज। उदाहरण के तौर पे द रिजल्ट ऑफ दैट मैच इज अप इन द एयर, मींस उस मैच का जो परिणाम है वो अभी निश्चित नहीं है। तो अप इन द एयर समथिंग दैट इज नॉट एब्सोल्यूटली क्लियर, और वो चीज जो अभी थोड़ी सी डाउट में हो या थोड़ी सी सस्पिशन में हो, जैसे मैंने कहा द रिजल्ट ऑफ दैट मैच इज अप इन द एयर। सो माय डियर फ्रेंड, यहां हमने पहले 25 इडियम्स को कर लिया है और अब बचे हमारे 25 या 26। और माय डियर फ्रेंड, यहां मैंने इसको नंबर को गलत कर दिया, इसको आप याद रखिएगा 26 मानिएगा, इसको 27 ले लीजिएगा, इसको 28, ये 29, ये आपका हो गया 30, ये आपका हो गया 31, ये आपका 32, ये आपका 33, ये आपका 34, ये आपका 35, ये आपकी 36, ये आपका 37, ये आपका 38, ये आपका 39, ये आपका हो गया 40, ये आपका हो गया आपका 41, ये हो गया 42, ये आपकी हो गई 43, ये आपका हो गया 44, ये आपका हो गया 45, ये आपका हो गया 46, ये 47, ये 48, ये 49, और ये आपका हो गया 50, और ये आपका हो गया 51 है। इसमें पहला क्या है, गेट ऑन लाइक अ हाउस ऑन फायर, मीन्स टू लाइक ईच अदर वेरी मच वेरी क्विकली, यानी कि उस कंडीशन में हम इसका यूज करते हैं जिस कंडीशन में कोई दो व्यक्ति एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं और बहुत तेजी से पसंद करते हैं, यानी कि All of a sudden two people meet and start liking very quickly to each other, and in this case those people get on like a house on fire. So अचानक दो लोग मिलते और दो लोग बहुत ही quickly एक दूसरे से friendly हो जाते, get along हो जाते और एक दूसरे को बहुत like करने लगते। In that case those people गेट ऑन लाइक अ हाउस ऑन फायर। नेक्स्ट है हमारे पास सो फा सो गुड, मीन्स एब्सोल्यूटली थिंग्स आर गोइंग एज पर अ विश ऑफ आर प्लानिंग एट द राइट टाइम और फॉर द टाइम बीइंग। कोई चीज जो बहुत ही ठीक तरीके से चल रही हो, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा हो फिलहाल, दैट इज so far so good. A plan or business is so far so good, means going absolutely the way we just are wishing it to go for the time being. Next, right, left and center. Right, left and center means almost everywhere. Or happening almost everywhere means she is just spending money right, left, center means almost everywhere. She is right, left and center. Next है हमारे पास to beat a retreat. To beat a retreat
टू विड्रॉ इन अ वेरी क्विक एंड फास्ट मैनर। जब हम बहुत जल्दी से कहीं से हट जाते हैं, पीछे हट जाते हैं, दैट इज टू बीट अ रिट्रीट। व्हेन द रशियन आर्मी रियलाइज्ड दैट दे वर गोइंग टू बी डिफीटेड, सो दे मेड दे बीट अ रिट्रीट। सो बीट अ रिट्रीट, आई होप क्लियर है आपको। सेट असाइड का मतलब होता है टू डिक्लेयर समथिंग इनवैलिड। जब हम किसी कानून, किसी नियम को इनवैलिड, अवैध डिक्लेयर कर देते हैं, गलत डिक्लेयर कर देते हैं, मान लेते हैं वो बेकार हो चुका है, तो उस केस में सेट असाइड, गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड टू सेट असाइड सर्टेन एक्ट्स एंड सर्टेन आर्टिकल और सर्टेन लॉ। और सेट असाइड का मतलब ये भी होता है कि जब हम कोई छोटा अमाउंट ऑफ, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी को भी अलग रखते रहते हैं अपने फ्यूचर के यूज के लिए। तो सेट असाइड गिव्स टू मीनिंग, पहला टू डिक्लेयर समथिंग एब्सोल्यूटली इनवैलिड, और टू सेट और टू कीप सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी जस्ट फॉर फ्यूचर यूज। नेक्स्ट है अपने पास रन इन टू बी कॉमन इन। रन इन का मतलब होता है टू बी कॉमन इन, और रन इन का मतलब प्रोबेबली अरेस्ट करना भी होता है। तो रन इन टू बी कॉमन इन और अरेस्ट, जैसे फॉर एग्जाम्पल ओबेसिटी रन्स इन दैट फैमिली, यानी मोटापा उस फैमिली में कॉमन है, मोटापे की प्रॉब्लम उस फैमिली में रन करती है। द पुलिस कैन रन दैट क्रिमिनल इन। नेक्स्ट है अपने पास सी थ्रू नॉट टू बी डिसीव्ड। जब हम धोखा खाने से बच जाएं, अलर्ट हों और हमें कोई धोखा न दे पाओ, उस केस में हम इस idiom का यूज करते हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल आई कैन सी थ्रू हिज lies, his fraud and his forgery and is not going to succeed in deceiving. See through not to be deceived or cheated. उस कंडीशन में जब हमें कोई धोखा न दे पाए, क्योंकि हम पहले से ही अलर्ट हैं, चीजों को देख रहे हैं। नेक्स्ट है बी हार्ड हिट मीन्स जस्ट टू बी बैडली अफेक्टेड और बैडली सफर्ड। लाइक दैट डिजीज हैज हिट हिम हार्ड, उस बीमारी ने उसे भयानक तरीके से प्रभावित किया है। सो बी हार्ड हिट, बहुत बुरी तरीके से प्रभावित करना या बहुत ही बुरी तरीके से हार्म, HARM, हार्म यानी नुकसान करना। नेक्स्ट है गो राउंड इन सर्कल्स, पिछले वीडियो में ही हमने इसको किया था। टू से और डू समथिंग टाइम एंड अगेन विदाउट गेटिंग एनीथिंग, कोई काम बार बार करना या किसी चीज के बारे में, किसी एक ही चीज के बारे में बार बार बात करना बिना किसी रिजल्ट, बिना किसी रिजल्ट के, दैट इज टू गो राउंड इन सर्कल्स एंड वी शुड नॉट गो राउंड इन सर्कल्स। नेक्स्ट है हमारे पास टेक अ क्विक ट्रिप टू कवर अ डिस्टेंस, टू कवर अ शॉर्ट डिस्टेंस इन अ वेरी रैपिड मैनर, किसी छोटी सी डिस्टेंस को, दूरी को बहुत ही कम टाइम में क्या कर लेना, तय कर लेना। जैसे माई फ्रेंड हैज डिसाइडेड टू टेक अ क्विक जस्ट अ ट्रिप to the nearby market in order to buy some fresh vegetable. So take a quick trip means to cover a short distance or to travel a short distance in a very quick manner.
नेक्स्ट है हमारे पास एज गुड एज गोल्ड, वेल बिहेव्ड, वेल मैनर्ड, वो व्यक्ति जो बहुत अच्छे व्यवहार का होता है, बहुत अच्छे उसके अंदर तौर तरीके होते हैं, दैट पर्सन इज गुड एज गोल्ड. फॉर एग्जाम्पल, मेरे पड़ोसी के बच्चे आर गुड एज गोल्ड, मीन्स दे आर वेल मैनर्ड, वेल कल्चर्ड. तो कहना होगा कि ये व्यक्ति बहुत ही वेल मैनर्ड है और वेल कल्चर्ड है, तुम क्या कहेंगे, दिस पर्सन इज गुड एज गोल्ड. नेक्स्ट क्या है हमारे पास, ड्रॉ ऑन. ड्रॉ ऑन का मतलब होता है कॉल ऑन. कॉल ऑन मीन्स कह सकते हैं एक तरह से रिकलेक्ट करना. सिटिंग देयर, वहां बैठे हुए, शी वॉज ट्राइंग टू ड्रॉ ऑन द मेमोरीज ऑफ हर यूथ एज. सो ड्रॉ ऑन, कॉल ऑन. नेक्स्ट है कम अप विद मीन्स टू प्रोड्यूस समथिंग, मे बी अंडर प्रेशर और चैलेंज्ड, यानी कि किसी चीज को सामने लाना, किसी चीज को प्रस्तुत करना. व्हेनेवर माय फ्रेंड इज इन ट्रबल, जब भी मेरा दोस्त ट्रबल में रहता है, ही कम्स अप विद अ लॉट ऑफ लेम एक्सक्यूजेस, वो ढेर सारे बेवजह के जो है कारण देता है, एक्सक्यूजेस देता है. सो कम अप विद मीन्स प्रोड्यूस समथिंग. स्वीप ऑफ, स्वीप ऑफ, ये भी idiom हम टाइम एंड अगेन अपनी लाइफ में यूज करते रहते हैं हमेशा. सो स्वीप ऑफ ओवरवेल्म इमोशनली, कब हम, जब हम बहुत ज्यादा इमोशनली जो है कह सकते हैं ओवरवेल्म हो जाते हैं, इमोशन हमारे ऊपर बहुत ज्यादा हावी हो जाते और एक तरह से इमोशन हमें बहा ले जाते, उस केस में स्वीप ऑफ. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन आई सॉ माय फेवरेट जस्ट सेलिब्रिटी, आई वॉज स्वेप्ट ऑफ माय फीट, मीन्स आई वॉज इमोशनली ओवरवेल्म्ड. सो स्वीप ऑफ, इमोशनली ओवरवेल्म्ड और ओवरवेल्म इमोशनली, जब हम पूरी तरह से इमोशन में भर जाए और वो इमोशन वो हमें बहा ले जाए, दैट इज स्वीप ऑफ. अगला क्या है डियर फ्रेंड्स, कैरी ऑफ. कैरी ऑफ टू टेक समवन और समथिंग अवे बाय फोर्स, जब हम किसी चीज को जबरदस्ती, जब किसी चीज को हम जबरदस्ती क्या करते, किसी व्यक्ति को या किसी चीज को जबरदस्ती उठा ले जाते, तो कैरी ऑफ क्या जो सैनेनम वो एबडक्ट भी हो सकता है, ABDUCT, यानी किडनैप. कैरी ऑफ का मतलब होता है टू विन प्राइज. कैरी ऑफ का दूसरा मतलब विन प्राइज भी होता है. पहला मतलब जब टू टेक समवन और समथिंग बाय फोर्स, जब हम किसी व्यक्ति को या किसी चीज को जबरदस्ती उठा ले जाते, उस केस में इसका सैनेनम हो जाएगा क्या, abduct, ABDUCT, abduct. दूसरा kidnap, KID, kid, NAP, nap. उसका यूज हम देख ले, like रावण, the king of Lanka, carried off सीता, ये kidnap के सेंस में या जबरदस्ती उठा ले जाने के सेंस में. और win मेडल या विन प्राइज, जैसे इंडियन टीम कैरीड ऑफ ऑल द प्राइजेस इन दैट टूर्नामेंट. सो कैरी ऑफ माय डियर फ्रेंड्स क्लियर है, सॉरी कैरी ऑफ, यस. द डेविल इज बीटिंग हिज वाइफ, द डेविल इज बीटिंग हिज वाइफ, माय डियर फ्रेंड, इसका एक्चुअली मतलब होता है द It is raining when the sun is shining. यानी कि जब धूप चमक रही, धूप खिली धूप होती है और बारिश हो रही होती है, उसको दिखाने के लिए हम इस
idiom का यूज करते हैं, माई डियर फ्रेंड्स. डियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक मैं यहां आपको अपनी गलती सुधार रहा हूं, आपको बता रहा हूं. यहां पे मैंने लिखा है ऑन द बॉर्डर लाइन. यहां पे एक्चुअली यहां बॉर्डर लाइन नहीं होना चाहिए, यहां पे है ब्रेड लाइन, बी आर, इसको आप सही कर लीजिएगा, बी आर ई ए डी, ब्रेड, यहां एल आई एन ई, ब्रेड लाइन, इसको आप सही कर लीजिएगा, ऑन ब्रेड लाइन, ऑन ब्रेड लाइन, टू बी पुअर, भाई गरीबी वाला, तो इसको आप सही कर लीजिएगा, माय अपॉलॉजी फॉर दैट. तो भाई हम आगे देखते हैं, फाइट शाय ऑफ, फाइट शाय ऑफ, ये सेंस देता है, आप एक तरह से कह सकते हैं टू टू इग्नोर और टू हैपन नॉट रेगुलरली. सो जब हम किसी चीज को इग्नोर कर रहे होते हैं या कोई चीज प्रोबेबली प्रोबेबली जो है वो रेगुलरली नहीं हो रही होती है, उस केस में हम इसका यूज करते हैं फाइट शाय ऑफ. तो फाइट शाय ऑफ, होप आपको क्लियर है इसकी मीनिंग, फाइट शाय ऑफ. अगला हमारे पास है काम अप. काम अप का मतलब होता है टू बी साइलेंट, शांत हो जाना. किसी मान लीजिए बहुत शोर शराबा हो रहा है, कोई व्यक्ति बहुत शोर शराबा कर रहा और अचानक वो व्यक्ति शांत हो जाता है, सो दैट पर्सन काम्स अप. नेक्स्ट है ऑल इन ऑल. ऑल इन ऑल मींस वन हु इज हैविंग एवरीथिंग, वन हु इज एवरीथिंग, वो व्यक्ति जो सब कुछ हो, वही सर्वे सर्वा हो. जैसे उस परिवार की जो सबसे उम्रदार औरत है वो उस घर की सर्वे सर्वा है, तो उसको हम इंग्लिश में कहेंगे the eldest woman in that family is all in all of that family. Feel a bit under the weather का मतलब होता है to be sick, to feel a little bit uncomfortable. जब हम थोड़ा बहुत uncomfortable यानी कि थोड़ा बहुत बीमार महसूस करते हैं तो हम कहते हैं I am under the weather. तो कहना होगा कि मैं आज थोड़ा सा बीमार महसूस कर रहा हूं, तो मैं क्या कहूंगा, I am under the weather. Next, play with the full deck. Play with the full deck, ये भी idiom अपने आप में बहुत important है. So play with full deck means to be sane and absolutely rational. यानी कि जब हम पूरी तरह से अपने दिमाग का यूज करते हैं, पूरी तरह से दिमागी तौर पे ठीक होते हैं, साउंड होते हैं, और पूरी तरह से साउंड होके रेशनल फैकल्टीज का यूज करके हम क्या कर रहे होते, किसी एक्शन को कर रहे होते, किसी डिसीजन को ले रहे होते, उस केस में वी व्हाट, वी प्ले विद द फुल डेक. मीन्स व्हेनेवर आई see my dad or see my brother, I see him playing with the full deck, playing with the full deck to be very sane, sound and rational. अगला हमारे पास क्या है, let sleeping dog lie, यानी जो सोते हुए कुत्ते को सोने ही दो, यानी to ignore a certain problem, to avoid a certain problem, to resolve, किसी ऐसी problem को हल करने से बचना जिसको हल करने जाओ और problem को और खराब बना दो, situation को और खराब बना दो. So we should let a sleeping dog lie. Means we should not try to resolve or solve that problem
Because if we go to solve that problem, possible that problem will become worsened. वो problem और खराब हो जाएगी. तो एक ऐसी problem जिसको हम solve करने जाएं और खराब होने का डर हो, तो ऐसी problem को solve करने के लिए हम किसका use करते हैं? ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व ना करने के लिए, उससे बचने के लिए हम इस idiom का यूज करते हैं, लेट स्लीपिंग डॉग लाई. नेक्स्ट है हमारे पास स्टेव ऑफ. स्टेव ऑफ भी हम जनरली यूज करते हैं इग्नोर करने के लिए या किसी कॉम्प्लिकेशन या किसी प्रॉब्लम को डिले करने के लिए. जब हम डिले करना चाहते हैं कोई चीज, जो चीज प्रोबेबली ठीक ना हो, उसको हम प्रिवेंट करना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं उसको हैपन होने से, देन वी स्टेव ऑफ. सो वी शुड स्टेव ऑफ मींस वी शुड प्रिवेंट. वी शुड स्टेव ऑफ मींस वी शुड प्रिवेंट सर्टेन प्रॉब्लम्स टू हैपन. अब हमारे पास है Laugh like a drain means laugh like a drain. फिर वही laugh in a very loud manner. जब हम बहुत जोर से हंसते हैं, that is we laugh like a drain. Last my dear friends but not the least, set forth का मतलब होता है to explain. किसी चीज को explain करना, किसी चीज की व्याख्या करना. So let's set forth the problems of that business that we are going to start or establish. So that's it my dear friends. I hope my dear friends ye aapko 51 jo idioms hain ye puri tarah se clear ho gaye honge. Kahin kahin beech mein agar jo aapko kuch problem aayi ho तो आप मुझे आप बताएंगे, क्योंकि बीच बीच में मैं हटा हूं. क्यों? क्योंकि टाइम एंड अगेन जो मेरा जो फोन था वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन कॉज कर रहा था. ऑल ऑफ अ सडन फ्लैश हो रहा था, ऑल ऑफ अ सडन कुछ उसमें बीप्स आ रहे थे, कुछ मैसेजेस भी. गलती से मैंने फोन को फ्लाइट मोड में डालना छोड़ दिया माई डियर फ्रेंड. इसलिए आपने नोटिस करा होगा कि बीच बीच में I went off the screen. मैं स्क्रीन से हट के गया सामने से. So hope my dear friends, ये जो है idioms आपको clear हो गए होंगे. फिर मैं बोल रहा हूँ, अगर जो आपको कहीं कोई complication हो, do let me know.